तो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। हम हैं रेहान, आप देख रहे हैं रेहान जयकर। तो गाइज आज के इस हम वीडियो में बात करने वाले हैं कि ये जो देख रहे हैं, ये मेरे पास अभी सैमसंग का फ़ोन है। इसका रिंग टोन का जो वॉल्यूम होता है, जो मतलब आवाज़ होता है, उसका कैसे बढ़ाए। जैसे कि बहुत आदमी होता है ना कि मतलब वो रिंगटोन ऑटोमेटिक सेटिंग छेड़छाड़ करता है और उसका वॉल्यूम डाउन हो जाता है, कम हो जाता है, तो फ़ोन आता है अलर्ट, उसको नहीं मिल पाता है कि कोई कॉल कर रहा है या दोस्त या साथी कोई भी कॉल करता है तो उसका रिंगटोन का आवाज़ कम रहेगा, तो फिर उसको मालूम नहीं पड़ेगा कि ये फ़ोन आ रहा है कि नहीं। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि रिंगटोन का वॉल्यूम कैसे बढ़ाएं। तो चलिए वीडियो को हम फाइनली स्टार्ट करते हैं। तो ये है मेरा सैमसंग का फ़ोन, आप देख रहे हैं। तो चलिए अब वीडियो को हम ऑन करते हैं। तो देखिए इस तरह से अपना लॉक खोल लेना। अगर फ़ोन में आपका लॉक होगा तो अब डायरेक्ट मेनू के ऑप्शन पे जाना है, इस पर क्लिक करना है। नीचे सेटिंग का ऑप्शन दिया होगा, सेटिंग पे क्लिक करना है और नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नहीं, आपको आ जाना है ये प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे। ये जो 2 नंबर पे आपको प्रोफाइल वाला ऑप्शन दिखेगा, इस पर क्लिक करना है। और ये जो नॉर्मल का ये कोई भी ऑप्शन दिख रहा है ना, आपको ये जो ऑप्शन के क्लिक दिख रहा है ना, देखिए इधर ऑप्शन का दिया होगा, इस पर क्लिक करना है आपको। और ये 2 नंबर में इसका दिया होगा एडिट का, ये एडिट वाले पे क्लिक करना है और आपको स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे आना है, नीचे आना है, नीचे आना है, नीचे आना है। और देखिए इधर आपको दिया होगा वॉल्यूम को इस पर हमको क्लिक करना है। अब इसका साउंड हम कैसे बढ़ाएंगे, देखिए हमारा भी रिंगटोन का साउंड कम हो गया है, बच्चे लोग कर दिया लोग। तो देखिए अब अभी आपको दिखा रहे हैं, देखिए ये बढ़ाकर ऐसे देखिए हम अपना पूरा फुल कर दिए हैं। साउंड आप सुन रहे हैं, देखिए। तो अगर इस तरह से अगर आपका मैसेज का भी कम हो गया होगा तो मैसेज का भी ये देखिए ये वाला बटन, साइड वाला बटन आप दाबिएगा तो ये ऑटोमेटिक क्या होगा कि वो साउंड बढ़ जाएगा। कीपैड टोन, जो ये हम कीपैड दाबते हैं ना, तो इसका टुन टुन जो आवाज़ करता है, इसका भी आप बढ़ा सकते हैं। ऐसे ऐसे अगर आप दाबिएगा तो देखिए इसका भी साउंड बढ़ गया। फिर से अलर्ट टोन, जो मैसेज वैसेज आता है ना, उसका भी साउंड आप बढ़ा सकते हैं। अब इसको ये सब कम अगर हो गया होगा तो इसको ये राइट जो साइड वाला ऑप्शन है ना, इसको हम सिर्फ बटन वाले को टिप करेंगे, ये ऑटोमेटिक बढ़ जाएगा। ठीक है, इसके बढ़ाने के बावजूद अब लास्ट में क्या करना है, ऐसे कट नहीं करना है दोस्तों। पहले हमारे पास सुनिए, ये इतना सब हो जाने के बाद आपको ये जो ऑप्शन दिख रहा है सेव का साइड कॉर्नर में, इसको बस सेव पे दाबना है। अब जाकर आपका फाइनली हुआ क्लियर। आप फ़ोन आएगा तो आपको पुनः नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। तो चलिए आज के वीडियो में हम इतना ही बताने वाले थे। अगर वीडियो को अच्छा लगेगा तभी वीडियो को लाइक और शेयर करना, अगर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।